आजकल दोस्तों सबकी जिंदगी ठहरी है, मंद हो गई है। और तो और जब से कोरोना आया है, केजरीवाल की खांसी भी बंद हो गई है कि कोई भी नहीं दिख रहा है मेरे टाउन में, कोई भी नहीं दिख रहा है मेरे टाउन में। सब लोग घर में बंद हैं बरमूडा गाउन में। बीबी हो किसी और की गर संग दोस्तों, मैं सारी जिंदगी बिता दूं लॉकडाउन में, मैं सारी जिंदगी बिता दूं लॉकडाउन में। खुश रहिए, खुशहाल रहिए, अपने परिवार के साथ रहिए दोस्तों। बहुत जल्द ये बुरा समय भी बीत जाने वाला है।